वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। एक नई वीडियो के साथ खुशामदीद। आज मैं फिर एक ऐसी जगह पर मौजूद हूँ जहाँ मुझे एक एसी बनाना है और एसी के काम में मसरूफ़ था, लेकिन गर्मी ज़्यादा होने की वजह से मैं थोड़ा इनसाइड चला गया और थोड़ा पसीने वगैरह सुखाने लग गया। अभी जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये एसी मैं बना रहा हूँ और यहाँ पर इसका कंडक्टर ख़राब था, ये मैंने चेंज किया है। अभी इसको मैंने चलने छोड़ दिया है, ये चल रहा है, सही कूलिंग कर रहा है, लेकिन गर्मी इंतहा की आज गर्मी बहुत ज़्यादा है। इसकी वजह से यहाँ पर खड़े होना बहुत मुश्किल है। आज 46 टेम्परेचर है और पसीने बहुत ज़्यादा छूट रहे हैं, पसीनों से बहुत बुरा हाल है। जैसा कि आप देख भी सकते हैं कि मेरी आंखें भी बड़ी मुश्किल से खुल रही हैं। गर्मी की शिद्दत और तपिश इतनी ज़्यादा है कि मैं वीडियो बनाना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो गया है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये एक एसी है 5 टन का, जिसको मैं बनाने के लिए आया था, लेकिन यहाँ पर बनाते हुए मेरी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। इस वजह से मुझे इंडोर जाना पड़ा और मैं जाके वहाँ पे थोड़ा सा आराम किया, थोड़ा सा सांस लिया और फिर मैं वापस अभी वीडियो बनाने के लिए आया हूँ। अभी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर एक ये मैं अभी आपको मैं दिखाता हूँ यहाँ पर कि ये जो जगह है यहाँ पर काफ़ी विले हैं या बिल्डिंगें नहीं हैं बड़ी बड़ी। यहाँ एसी बहुत ज़्यादा हैं चलते हैं, जिसकी वजह से हीट बहुत ज़्यादा है और भी ज़्यादा हीट है, जिसकी वजह से गर्मी की शिद्दत भी ज़्यादा हो रही है। और आपको मैं आसमान की तरफ भी दिखाता हूँ कि आप देख सकते हैं ऊपर बादल हैं हल्के हल्के, लेकिन वो बहुत ज़्यादा ऊँचे हैं और बहुत पतले बादल हैं, जिसकी वजह से बारिश तो मुश्किल है। यहाँ पर नामुमकिन है कि बारिश इस मौसम में या आज के दिन हो सके। तो गर्मी की वजह से काफ़ी परिंदे भी नज़र नहीं आ रहे हैं यहाँ पर। जैसा कि आप देख सकते हैं सामने दरख्त है और वहाँ पे भी दरख्त हैं, लेकिन यहाँ पर परिंदे बिल्कुल नज़र नहीं आ रहे। गर्मी है, गर्मी की वजह से परिंदे भी छुप जाते हैं, ठंडी जगह पर चले जाते हैं। यहाँ पर बाहर सड़क है नीचे, लेकिन सड़क पर भी कोई भी शख्स नहीं है, क्योंकि गर्मी से कोई भी निकलना नहीं चाह रहा। बाहर सब अपने अपने रूम में, अपने अपने घरों में एसी में बैठे हुए हैं। तो बस हम लोग ही हैं जो हम लोग इन लोगों के एसी बनाने के लिए आते हैं, और एसी इनके ख़राब हो जाते हैं तो हमें ही गर्मी में आके सड़ना पड़ता है, गर्मी को सहना पड़ता है। तो इसी के साथ अब मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। तो नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह फिर कहीं दूसरी जगह पे जाऊँगा, मैं आपसे फिर मुलाकात करूँगा। मेरे लिए वीडियो बनाना बहुत मुश्किल हो रहा है, क्योंकि मेरी आँखें मुसलसल बंद हो रही हैं और क्योंकि गर्मी है, गर्मी की वजह से मैं बोल भी नहीं पा रहा। तो इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में फिर हाज़िर रहूँगा, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा।